The efforts for all the fodder is so much. You get so much trouble. Then only you get the milk you want. Great, nice meeting you tomorrow too. Sure. ये लोग सही मेहनत करते हैं, हम लोग तो बस कार में घूमते और मज़े कर लेते हैं दादा। इन लोगों से इनको ना डायबिटीज़ ना बीपी कुछ नहीं, कहीं दूर तक जा रहे हैं। अभी घर में 4 भैंसे को खाना इतना लगता है रोज़ का। ग्रेट, नाइस वीडियो फॉर द डे। बैक टू होम, भूख लग गई।